ਸੌਂਦਾ ਹੀ ਉਹਨੂੰ। ਹੈਲੋ ਗਾਇਸ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ। ਅੱਜ ਇੱਕ ਹੋਰ ਨਵੇਂ ਪ੍ਰੈਂਕ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ। ਕਾफ़ी ਜਾਣੇ ਦੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਆਈ ਸੀ कि हॉर्न प्रैंक पार्ट 2 लैके आओ। सो नवा प्रैंक देखो, जे वधिया लगे तो कमेंट कर दिओ, लाइक कर दिओ, शेयर जरूर कर दिओ। ते जिन्होंने सबसक्राइब नहीं किया, जे नवे हो तो पहला सबसक्राइब करो। थैंक यू। इन्नी स्पीड नहीं हैगी मेरी। सो गाइस, वीडियो किद्दां दी लगी? जे वधिया लगी तो थल्ले कमेंट कर दिओ, लाइक कर दिओ, शेयर जरूर कर दिओ। ते जिन्होंने सबसक्राइब नहीं किया हाले तक वो सबसक्राइब जरूर कर दिओ।